सो हेलो गाइस एंड वेलकम बैक अगेन टू माय चैनल। तो भाई आज मतलब हम ट्राई करके देखने वाले कि भाई ये मतलब फुल स्पीड में मतलब थोड़ा सा हाई स्पीड में इसका मतलब लुक कैसा होता है ये ड्राइविंग का। तो वो हम आज टेस्ट करेंगे। तो ज़्यादा बात नहीं करेंगे आज, बिल्कुल साइलेंटली भाई ड्राइविंग टेस्ट करके देखेंगे कि ये स्लो में तो बिल्कुल मतलब मज़ा नहीं आता है। तो फास्ट में चला के देखेंगे, मतलब फास्ट चला के नहीं देखेंगे यार, मतलब थोड़ा सा एडिटिंग में स्पीड अप कर देंगे तो उसमें क्या ही लगता है ये आप लोग को दिखाएंगे। पहले तो मतलब अगर लाइक सब्सक्राइब नहीं किया हो चैनल में नए हो तो सब्सक्राइब एंड लाइक कर दो भाई बिना किसी देरी के। एंड चलो वीडियो को बिना किसी आवाज़ किए भाई हल्ला किए स्पीड अप करा देते हैं। तो यार आप लोगों को कैसा लगा? आई होप कि आप लोगों को भी अच्छा ही लगा होगा। अगर अच्छा लगा तो वीडियो को एक लाइक कर देना, चैनल पे नहीं हो तो सब्सक्राइब कर देना यार। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, अब तक ले करते हैं टाटा बाय बाय।